वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। और गाइस मैं हूं जेपी। दोस्तों वर्जन 1 R15 जो इसका फुल इंजन करने वाले हैं आज, तो भैया काफ़ी दूर से आए हैं, बिजनौर से, जो अपना मेरठ से 60 किलोमीटर दूर से आए हैं। ये एक्चुअली मेरी वीडियो देख के आए हैं, तो एक विश्वास करके कस्टमर ऐसे दूर से आना तो बहुत मायने रखता है हमारे लिए भी। तो भैया से ही बात करते हैं, ये कैसे ये कह रहे हैं। हमारे ना पहले दूर से ये गाड़ी में रख के लाए हैं, नियर बाई से ही यहाँ चला के लाए हैं। तो भैया से भी बात करेंगे, 2 मिनट ना। आपका नाम? जी मेरा नाम आसिम है। मेरा नाम आसिम है। हम बिजनौर से आए, आपकी वीडियो देख के अच्छा लगा। जैसे आपका काम है और सब जितनी वीडियो देखी सब ने अच्छा ही बताया, तो इसलिए हमने कहीं और गाड़ी दिखाई नहीं आपके पास, इसलिए बिजनौर से लेकर आए। जी इंजन की प्रॉब्लम और कोई प्रॉब्लम नहीं। आप वहाँ गए, आपने दिखाया अपने शहर में? बहुत जगह दिखाया, किसी ने बैटरी चेंज कर दी, लॉक ख़राब कर दिया, सब चीज़ ऐसी मतलब प्रॉपर काम नहीं हुआ। इंजन भी बंदवा दिया, ऐसी मतलब करके डाल दिया। हाँ, पर बहुत मज़ा नहीं आया गाड़ी। जो मज़े वाली बात आई। तो आप वहाँ से ड्राइव करके लाए हो? नहीं, सीमापुर से ड्राइवर करके लाया हूँ, वहाँ से बाइक उसमें गाड़ी में रख के लाया। अच्छा, कोई जानने वाले थे आपको? जी जो उसमें रख के लाए हो? हाँ, टेम्पो में रख के लाया। सो गाइस, भैया की जो बाइक है हम खुलवाते हैं फटाफट, खुलवा के चेक करते हैं इसमें कितना टोटल एस्टिमेट बनता है। एक्चुअली इसमें पिस्टन की आवाज़ है, तो एक बार मैं साउंड भी सुन लेता हूँ उसका, बाइक का। तो इसमें पिस्टन का साउंड है गाइस, तो खुलवाते हैं, करेंगे भी चेक करेंगे। अगर करेंगे का काम हुआ तो वो भी करेंगे साथ में, ठीक है। तो फटाफट ऊपर ले चलते हैं, पहले वॉशिंग करवाते हैं, फिर उसके बाद इंजन ओपन करवा के भैया को खर्चा ही बताएंगे कितना का खर्चा आया। वैसे जो मैक्सिमम आता है फुल इंजन का वो आता है 15,000 के राउंड। अगर ज़्यादा पार्ट कटे नहीं हुए हो तो, केम साफ्ट रोकर वगैरह ठीक सेफ हो तो, सूखी अगर चला रखी है आपने विदाउट ऑयल, तो आपका जो है वो हमारा जो है इसमें खर्चा बढ़ भी सकता है गाइस। तो इसमें वैसे सूखी को ऐसी आवाज़ आ नहीं रही है, इसमें पिस्टन का साउंड है। तो फटाफट खुलवाते हैं गाइस, ठीक है। तो गाइस मैं इंजन को वॉश करवा रहा हूँ, बाकी इसका ओपन करवा दिया हमने। इसमें हम क्या काम करने वाले हैं, कहीं सब बिल्कुल सी ओके है, ठीक है। हमने करेंगे, मैं चेक करिए, परफेक्ट है, क्लियर बिल्कुल ना मात्र सी है। तो गाइस हमने तो ये जितनी गैलरी है ऑयल की गैलरी, कई भाई में ब्लॉकेज आ जाती है, तो वो ब्लॉकेज आने के कारण जो हमारा ऑयल का सर्कुलेशन वो रुक जाता है। क्योंकि पहले मेरे पास एक बार हुआ था। ऑयल ड्राई बोर्ड में यहाँ स्क्रीन होती है, वो स्क्रीन भी नहीं है, और ये हम इसमें नहीं लगाने वाले हैं। तो क्लच के अंदर ऐसा काम नहीं कर रहे, क्लच ओके है, क्योंकि मैंने टेस्ट ड्राइव ले ली गाड़ी की। हम इसमें सिलेंडर की इंस्टॉल कर रहे हैं, वोल्ट और टाइमिंग चेन। बाकी वाटर पंप की सील भी चेक करेंगे। जो अपना वाटर पंप है इसकी जो ऑयल सील है वो जरूर चेक करनी है। अगर ये सील ख़राब हो जाती है तो हमारा कूलेंट है जो इंजन ऑयल में मिक्स हो जाएगा, जिससे हमारे जो इंजन की जो लाइफ है वो ख़त्म हो जाती है गाइस, अगर आप ज़्यादा चला दे तो। क्योंकि ऑयल के में अगर पानी मिक्स हो जाता है तो आप समझते हो क्या होगा, ठीक है गाइस। तो गाइस अगर कोई मैकेनिक वाला वीडियो दिख रहा है तो कमेंट करके जरूर बताएं। आप ये जो हाफ इंजन करते हो उस टाइम आप ये जो इसकी ऑयल सील है वो चेक करते हो नहीं करते? मैं तो हर गाड़ी की जो भी हाफ इंजन होता है, फुल इंजन होता है, ये खोल के चेक करता हूँ। ख़राब हो तो हम चेंज कर देते हैं गाइस इसको, ठीक है। और दोस्तों इसमें जो हमारी ये कैम साबट है, कैम साबट इसमें ये कटना स्टार्ट हो गई है यहाँ पे दोस्तों। मेरे ये यहाँ पर ऊँट के यहाँ से कैम साबट कटी हुई है, तो ये कटी हुई होती है कि ऐसा। इससे हमारा क्या होता है, आने वाले टाइम में जो है हेड में आवाज़ स्टार्ट हो जाएगी। तो भैया से मैंने पूछा तो कह रहे हैं चेंज कर दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बाकी मैं अच्छे से वॉश करवा रहा हूँ इंजन को, तो पूरा वॉश करवा दिया है। तो फटाफट से इसका सामान निकलवा के दिखाऊँगा आपको, ठीक है। तो चेक करेंगे गाइस हमारा जो ये जो वोल है ख़त्म है ना। ये देखो इसकी जो वाटर पंप सील है वो बिल्कुल कटी हुई है, ये सील बिल्कुल ख़त्म है। तो अगर हम ये इसको चेंज नहीं करते तो हमारा जो है वो जो मैं बता रहा था कूलेंट है, इंजन ऑयल मिक्स हो जाएगा, और जो इंजन की जो लाइफ है वो ख़त्म हो जाएगी। तो आप लोग सो गाइस जो R15 थी उसका इंजन हमने असेंबल करा दिया है। जो काम करवाए हैं वो दिखाता हूँ। सिलेंडर किट इंस्टॉल करवाई है, सिलेंडर किट है, वोल है, टाइमिंग चेन है, टाइमिंग चेन इंस्टॉल। बाकी वाटर पंप में भी जो बताया था मैंने आपको, ये पुराने सील ये बैरिंग इंस्टॉल है। कैम साफ्ट इंस्टॉल नहीं डलवाई है, कैम साफ्ट की भी आवाज़ थी इसमें। पार्ट मेरे पास ऑलरेडी होते हैं भाई, ठीक है। बाकी टाइमिंग चेन गाइड है वो भी मेरे पास थे नहीं, मैंने भी मंगवा कर डलवाए हैं ये वाले।
ये टाइम इंजन में जो गाइड है ये गाइड नहीं थी। हाँ ये लगा दे, एना मोड लगाई मैंने। हाँ या नहीं, घरे वाली नहीं दूसरी। तो वाल टाइमिंग दिखा देता हूँ एक बार गाइस। जो अपना कट रखा अच्छा है, ये अपना 360 डिग्री पर सिलेंडर के इस कट के सामने रख के ताकि अरे जो कट का निशान है कट को इससे मैच कर देना है। तो हमारा पूरा वॉल गार्ड मैच, मतलब वो पूरा मैच हो गया है टाइमिंग, वॉल टाइमिंग। तो ये फिट हो गया गाइस। फटाफट इसको कस्टमर को हमें डिलीवर करना है। काफ़ी दूर से आएंगे गाइस, इनको आज ही डिलीवर करके देनी है गाड़ी। ठीक है गाइस, तो आप लोग भी आते हो तो पहले कॉल करके आना। मैं आपको बता दूँ, विदाउट कॉल करके आओगे तो हम आपकी गाड़ी का काम नहीं कर पाएंगे गाइस। डिस्क्रिप्शन में हमारा जो सर्विस सेंटर का नंबर है, वहाँ जाकर आप कॉल कर ले गाइस। सो गाइस, हमारी जो R15 है ये रेडी हो गई है। मैं तो इसको साउंड सुनाता हूँ आप लोगों को। जोड़ी तार इनको चढ़ो, तार जोड़ेगा। इसमें एक समस्या की थी गाइस, हमारा जो ऑयल पंप है वो यहाँ पे तो ऑयल आ रहा था लेकिन हमारे सिलेंडर में नहीं चढ़ रहा था। मैंने अच्छे तरीके से साफ़ ही करवाया था, फिर भी कोई ना कोई जो हमारी गैलरी होती है वहाँ का कचरा फंस गया, जिसके कारण हमारा हेड में ऑयल नहीं आ रहा था। वो खुलवा के दोबारा साफ कराया। अब हमारा ऑयल प्रॉपर यहाँ पर बढ़िया आ रहा है, मतलब जैसा आना चाहिए पूरा पिचकारी के साथ। तो आप भी कभी ऑयल इंजन वगैरह लगाते हो तो यहाँ पर अच्छी तरह से चेक करना है अपना जो ऑयल पंप का सर्कुलेशन गाइस। स्टार्ट करके दिखाता हूँ। तो गाड़ी हमारी रेडी गाइस, फर्स्ट क्लास। तो भाई खुश हो गया है। और अभी इसी में बिल भी बताऊंगा आपको लोगों को कितना बिल आता है इसमें, क्योंकि कई काम हुए हैं। कैम साफ्ट चेंज हुई है, काफ़ी काम हुआ है इसमें। एंटरलॉक वगैरह चेंज हुआ है। अराउंड मेरे हिसाब से जो इसमें एस्टिमेट आएगा। अभी सेल्फ के कार्बन भी बताया मैंने, सेल्फ के प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा था, अभी खुलवा के चेक कर रहा हूँ। कार्बन ख़त्म है सेल्फ के, ज़्यादा लोड ले रही है ये सेल्फ की मोटर। बाकी इसमें जो खर्चा आएगा वो आएगा 15,000 के राउंड। ठीक है गाइज। गाइज ऐसी इंटरेस्टेड वीडियो मेरे यूट्यूब चैनल पर आती रहती हैं। मिलते हैं नेक्स्ट ऐसी वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।